हम इंडियंस ने 3 तरह के गानों पे डांस करते हैं। पहला तो वो जिसका मतलब हमें अच्छी तरह पता होता है। मैं नाचू आज छम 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 छम। दूसरा वो जिसका मतलब हमें पता भी होता है लेकिन जानकर अनजान बने रहते हैं, बस नाचने से मतलब। ए भाई थोड़ी और डाल दे, फ्रिज विचों आइस क्यूब भी निकाल दे। और तीसरा ऐसा कि जिसके मतलब से हमें कोई मतलब ही नहीं होता, बस नाचने से मतलब।